Right? I'm going to write something on the board. Right. So please, everybody, I hope you are looking at the board. So we have three words here: cats, milk, and drink. So this is a group of words, a group of words here, right? But is this group of words making any sense here? अगर आप इन तीनों वर्ड्स को पढ़ रहे हैं तो क्या आपको कुछ समझ आ रहा है? नो, दिस इज नॉट मेकिंग एनी सेंस. देयरफॉर वी कैन नॉट कॉल दिस ग्रुप ऑफ वर्ड्स अ सेंटेंस. इसीलिए हम इस ग्रुप ऑफ वर्ड्स को सेंटेंस नहीं बोलेंगे. अभी हम इसी को रीअरेंज करेंगे. इफ वी राइट डाउन कैट्स ड्रिंक नाउ, इज इट अ सेंटेंस नाउ? हरगुन, अनम्यूट योरसेल्फ एंड टेल मी, इज इट अ सेंटेंस नाउ? यस. Yes, I say no. But I say no, it is not a sentence. Can anybody explain why? Yes. Ma'am, can I? Yes, Bhavini. Can I? Bhavini. Yes, quickly. Ma'am, yeah. Ma'am, because the first letter of the sentence is not capital and it is there, not full stop also. Yes. Very good. Although it is making sense, ये sense बनाने लग गया group of words, लेकिन अभी भी इसका first letter capital नहीं है. Now if I'll write this again and I say cats, drink, milk, and then I put a full stop over here. Now this is making complete sense also, and the first letter is capital and I put a full stop also here. So that means now we can call that this group of words is a sentence. So what are the three things that you need to learn? A sentence is a group of words होना चाहिए, उसमें at least two words होंगे, group होगा तभी वो sentence बनेगा. Second thing is that it needs to give you meaning, some meaning. उसका proper आपको meaning को समझ आना चाहिए. इस group of words का आपको कोई meaning नहीं समझ आ रहा, लेकिन इन group of words का meaning proper समझ आ रहा है. Third thing is that a sentence always starts with a capital letter and it ends with a full stop, or it can also end with a question mark or a mark of explanation. ठीक है, exclamation, sorry. So ये तीन चीजें आपने याद रखनी है, that a sentence is a group of words that makes complete sense, it starts with a capital letter and ends with a full stop or a question mark or a sign of exclamation. Right? So I hope you have recalled, आपको याद आया होगा last year भी आपने किया था what is a sentence. Now this year we are going to do a new thing. And one more thing before we move forward. Can anybody tell me what is a sentence structure? Sentence का जो structure, जब हम sentence लिखते हैं तो उसका क्या structure होता है, उसमें क्या क्या आता है? Simran, can you tell me sentence structure? ये हमने किया था fourth में, if you remember. Write your names in this chat box. Who can tell me what is the sentence structure? Names in the chat box, please. Arshdeep Kaur, yes. Unmute yourself and tell me. What is sentence structure? Subject and predicate. Words is called a sentence. Subject and predicate are the parts of a sentence. वो तो sentence के दो parts हैं. I'm asking you, what is the sentence structure? जब हम sentence को लिखते हैं तो उसमें क्या क्या चीजें किस किस order में आती हैं? That is what I'm asking you. Anybody? Jabji, yes Jabji. Ma'am, subject plus verb plus object. Very good. So the sentence structure is, first thing that we have is subject, right? Then we have the verb, and then we have the object, right? Subject, what is subject? Kavyansh will tell me. Kavyansh, what is subject? Ma'am, yes, subject. Wait, bete. सब्जेक्ट मीन्स कि मैम जिस बारे में हम लोग बात कर रहे हैं. वेरी गुड. सेंटेंस में जिसके बारे में बात की जाती है उसको हम सब्जेक्ट कहते हैं. यहाँ पे हम कैट्स के बारे में बात कर रहे हैं कि कैट्स मिल्क पीती हैं. तो बेसिकली हमारी बात किसके बारे में हो रही है? कैट्स के बारे में हो रही है. देयरफॉर वर्ड कैट्स हियर इज द सब्जेक्ट. नेक्स्ट देन वी हैव इज द वर्ब. वर्ब कैन बी एन एक्शन वर्ड, इट कैन ऑल्सो बी अ हेल्पिंग वर्ड. एक्शन वर्ड, हेल्पिंग वर्ब कुछ भी हो सकता है, वर्ब होना चाहिए बेसिकली. जैसे मैं से शी इज सैड, यहां पे शी हमारा सब्जेक्ट है. इज देयर इज अ वर्ब,
is here is a verb, but this is not an action word. वो action word नहीं है, वो एक simple helping verb है. So हमारे sentence में verb can be either an action word or it can be a helping verb. Third thing that we have is object. What is object? We have done a full complete chapter in class 4, जिसमें हमने अच्छे से object को discuss किया था. This Abhineet, can you tell me what is object? मैम ऑब्जेक्ट होता है कि मैम जैसे कि वो मैम जो जैसे सब्जेक्ट और प्रेडिकेट के मैम पीछे आता है. एनीबडी एल्स हु कैन टेल मी व्हाट इज ऑब्जेक्ट इन द सेंटेंस? मैम जो मैम वर्ब के बाद आता है मैम उसे ऑब्जेक्ट बोलते हैं. एनीबडी एल्स राइट योर नेम इन द चैट बॉक्स हु कैन टेल मी. शिवांश, एनीबडी एल्स? Nobody remembers what an object is. We did a whole chapter. Okay. Wait, Pushpinda, unmute yourself. Others will keep themselves muted. Pushpinda, unmute yourself and tell me what is object. Ma'am, jo ma'am verb ke baad aata hai, ma'am usse object bolte hain. Ma'am, jo verb ke baad aata hai, usse subject bolte hain. I'm actually not able to hear you. Simran, yes, Simran. बेटा ऑब्जेक्ट था. यस एन्स यू ट्राई बट यू हैव टू बी लाउड. एन्स वेरी लाउडली यू स्पीक. एक्सक्यूज मी मैम. यस एन्स. मैम ऑब्जेक्ट इज नाउन और प्रोनाउन. वेरी गुड. एन ऑब्जेक्ट कैन ईदर बी अ नाउन और इट कैन बी अ प्रोनाउन एंड इट गिव्स द आंसर ऑफ द क्वेश्चन व्हाट और हु. याद आया? ऑब्जेक्ट जो होता है सेंटेंस वो कोई नाउन होगा या कोई प्रोनाउन होगा. ठीक है? और वो किस क्वेश्चन का आंसर देते हैं? व्हाट का या फिर हुम का. कैट ब्रिंग्स व्हाट? कैट ब्रिंग्स मिल्क. व्हाट का आंसर दे रहा है? दैट इज कॉल्ड एन ऑब्जेक्ट. क्लियर टू एवरीबॉडी? याद आ गया व्हाट इज ऑब्जेक्ट? नाउ कैन यू टेल मी व्हाट इज सैड हियर? व्हिच पार्ट ऑफ स्पीच इज सैड? राइट डाउन योर आंसर. मैम एडजेक्टिव. सैड. राइट डाउन इन द चैट बॉक्स. सैड कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है? इज इट अ नाउन? व्हाट इज इट? वेरी गुड. वेरी नाइस. इट इज एन adjective. Very nice. Sad here is adjective. So sometimes stop writing and listen to me. So stop writing with it. Sometimes in the sentence there can be a subject and a verb, but object kai bar nahi hota hai sentence mein. Object ki jagah kya jata hai? Adjective aa jata hai. Right? In incomplete verbs kehte hain. Aapko yaad aaya hoga agar. Right? Okay. So I hope this much is clear to everybody. What is a sentence? आपने recall कर लिया. Sentence क्या होता है? Sentence is a group of words that gives us complete sense and it starts with the capital letter and ends with the full stop. Sentence का structure उसके बारे में discuss किया है. Sentence कैसे बनता है? For sentence making we have. अभी तो classes हैं. Object. This much is clear to everybody. 2:10 पे खत्म होनी है. I'm not able to listen. Who's this? Okay, is this much clear to everybody? Show me thumbs quickly so that we can move further. Sentence yaad aa gaya sabko acche se. Now in this class, class 5, we are having a new topic, a new thing which you are going to learn. This was all about the sentence. Now next isme hum aap seekhne lage hain aaj new topic that is what is a phrase. Phrase. What is phrase? क्या होता है? Now before we begin, I'll tell you. Now if I say I. I is a. What is I? I is a letter. ये एक single letter है. Alphabets में से A B C D E F G H I. Letter है ये I. Okay. Now अगर मैं इसके साथ एक और letter join कर दूँ, तो ये बन गया in. Now in is what? In is a word. आई के साथ दो लेटर्स को ज्वाइन किया तो क्या बन गया? एक वर्ड बन गया. राइट? उसके बाद अगर मैं लिखूं इन द मॉर्निंग, अभी कितने वर्ड्स हो गए? 1, 2 and 3. 3 वर्ड्स हो गए. तो ये क्या है? एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स बन गया. राइट? अब इस ग्रुप ऑफ वर्ड्स को हम क्या नाम देते हैं? Why it is not a sentence? ये group of words sentence क्यों नहीं बना? Because it is not conveying any message in any sense. इसका कोई sense नहीं बन रहा. ये भी group of words है, लेकिन क्या इन group of words का कोई complete meaning बन रहा है? No. आप
आपको इन्फॉर्मेशन तो मिल रही है मॉर्निंग में, इन द मॉर्निंग मतलब मॉर्निंग में, लेकिन क्या मॉर्निंग में, कौन मॉर्निंग में, कहाँ मॉर्निंग में, वी आर नॉट गेटिंग एनी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन. सो ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स ऐसा ग्रुप है जो इन्फॉर्मेशन तो दे रहा है हमें कोई, लेकिन वो इन्फॉर्मेशन कम्प्लीट नहीं है, राइट. सो ऐसे ग्रुप ऑफ वर्ड्स को जो हमें कुछ इन्फॉर्मेशन दे लेकिन वो इन्फॉर्मेशन कम्प्लीट नहीं होगी, उसे हम बोलते हैं फ्रेज. सेंटेंस क्या करता है, कंप्लीट मीनिंग देता है, लेकिन फ्रेज इनकम्प्लीट मीनिंग देता है, उसका मीनिंग कंप्लीट नहीं होता है. सो दैट इज अ फ्रेज. ठीक है, अब इसी फ्रेज को अगर मैं यूज करके सेंटेंस बनाऊं, मैं कहती हूँ आई गो फॉर अ वॉक. अब मैंने क्या किया, ये जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स था ये मेरे पास, इसको क्या किया, उसके साथ कुछ और वर्ड ऐड किए और अब ये सारा मिला है, कंप्लीट मीनिंग हो गया है. सो नाउ इट हैज बिकम अ सेंटेंस. आई गो फॉर वॉक इन द मॉर्निंग, जब मैं ये बोलती हूँ तो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन पूरा मतलब समझ आ रहा है, लेकिन जब मैंने अकेला बोला था इन द मॉर्निंग तो आपको कोई इन्फॉर्मेशन समझ नहीं आ रही थी कि इन द मॉर्निंग क्या, क्योंकि वो कंप्लीट कोई इन्फॉर्मेशन आपको नहीं दे रहा था, राइट. सो इन द मॉर्निंग इज अ फ्रेज एंड आई गो फॉर अ वॉक इन द मॉर्निंग बिकम्स अ सेंटेंस. व्हाई, बिकॉज दिस इज गिविंग यू कंप्लीट मीनिंग, इट इज मेकिंग प्रॉपर सेंस. क्लियर? ओके, नाउ नेक्स्ट थिंग इज मैम, सो अब मैं राइट डाउन व्हाट इज अ फ्रेज. सो अ फ्रेज, एक्सक्यूज मी मैम, ग्रुप ऑफ वर्ड्स. I hope it is clear. A phrase is a group of words that makes sense. वो sense तो बना रहा है ना, but not. But not complete sense. So phrase ऐसे group of words होते हैं जो कुछ मीनिंग देते हैं लेकिन वो मीनिंग कंप्लीट नहीं होता, जो सेंस पूरी कंप्लीट नहीं आएगी, उससे आपको पूरी बात समझ नहीं आएगी. इन द मॉर्निंग में आपको कुछ समझ आ रहा है लेकिन वो कंप्लीट नहीं है, उसको कंप्लीट हमने कुछ और वर्ड्स ऐड करके किया और जब वो वर्ड हमने पूरे ऐड कर दिए तो हमारा पहला सेंटेंस आई गो फॉर अ वॉक इन द मॉर्निंग. अब जब मैं इन ग्रुप ऑफ वर्ड्स को पढ़ रही हूँ तो इसका मीनिंग बिल्कुल कंप्लीट है, इसीलिए ये क्या बन गया सेंटेंस. लेकिन इसका मीनिंग थोड़ा सा समझ आ रहा है, पूरा नहीं आ रहा है, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, फ्रेज. सो अ फ्रेज इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स दैट मेक्स कंप्लीट सेंस बट नॉट सॉरी दैट मेक्स सेंस बट नॉट कंप्लीट सेंस. सो फ्रेज ही ग्रुप ऑफ वर्ड्स ही होते हैं लेकिन उनकी सेंस कंप्लीट नहीं होती है, राइट. सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, प्लीज लुक हियर एवरीबॉडी, इन द मॉर्निंग क्या इसके अंदर कोई वर्ब है, कैन यू सी एनी वर्ब इन दिस ग्रुप ऑफ वर्ड्स, राइट. द आंसर इज मैम, इन द मॉर्निंग अगर मैं लिखती हूँ तो क्या आपको इसमें कोई वर्ब नजर आ रहा है सेंटेंस में, ग्रुप ऑफ वर्ड्स में? नो, आपको इसमें कोई वर्ब नजर नहीं आ रहा है. ओके, सो इसे हम क्या बोलते हैं, दैट वुड बी फ्रेज. नाउ नेक्स्ट थिंग, इसी में और करते चलो, आई रेड अ फ्यू फ्रेजेस हियर. इफ आई से इन अ कॉर्नर, इट इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, राइट. इन अ कॉर्नर इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, लेकिन इसका अगर हम पढ़े इन अ कॉर्नर, हिंदी में बोलते हैं इसको कॉर्नर में, इसका मतलब कॉर्नर में कुछ है, कोई बात है, बट ये हमें पूरा मीनिंग नहीं बता रहा है. इन अ कॉर्नर से हमें पूरा मीनिंग समझ नहीं आ रहा है ना, राइट. सो दिस वे इट इज अ फ्रेज, ये वर्ड्स ग्रुप ऑफ वर्ड्स हमें मीनिंग कन्वे कर रहे हैं लेकिन कंप्लीट मीनिंग, पूरी बात नहीं हमें समझ आ रही, कुछ समझ आ रहा है लेकिन पूरा हमें समझ नहीं आ रहा, तो ऐसे ऐसे ग्रुप ऑफ वर्ड्स को हम बोलते हैं, इन्हें हम बोलते हैं फ्रेज. नेक्स्ट थिंग, इन अ कॉर्नर, क्या इसमें कोई वर्ब है, इज देयर एनी वर्ब हियर? नो, देयर इज नो वर्ब हियर, राइट. और थोड़े से एग्जांपल्स लेते हैं,
इन द वेस्ट, अगेन इन द वेस्ट जो है वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, राइट? मीनिंग थोड़ा सा समझ आ रहा है इन द वेस्ट, यानी कि वेस्ट में, लेकिन पूरा मीनिंग समझ आ रहा है? कोई पूरी सेंस कर रही है इन वर्ड्स की? इन द वेस्ट मीनिंग आ रहा थोड़ा सा समझ, लेकिन वो मीनिंग क्या है? इनकम्प्लीट मीनिंग है, पूरा मीनिंग कंप्लीट नहीं समझ आ रहा है, इसलिए सेंटेंस नहीं है, दिस वुड बी अ फ्रेज। नेक्स्ट थिंग इज कि क्या इसमें कोई वर्ब है? इज देयर एनी वर्ब इन दीज वर्ड्स इन द वेस्ट? यस, आई एम आस्किंग, इज देयर एनी वर्ब हियर? नो, देयर इज नो वर्ब हियर, राइट? सो इतने एग्जाम्पल्स आपको ये क्लियर हो गया होगा कि फ्रेज जो होता है बेटा, दैट इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स ही होता है, राइट? मीनिंग भी देता है, लेकिन वो मीनिंग कंप्लीट नहीं होता, इतना क्लियर मीनिंग नहीं देता कि हमें पूरी बात समझ आ जाए, इनकम्प्लीट मीनिंग होता है उसका। थर्ड सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और इजी वे है उसे फाइंड आउट करने का कि फ्रेज है, उसमें वर्ब कभी भी नहीं होता। सेंटेंस में हमेशा एक वर्ब होता है, हमने सेंटेंस स्ट्रक्चर किया ना भी, सब्जेक्ट प्लस वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट किया ना सेंटेंस का स्ट्रक्चर, लेकिन जो फ्रेज होता है उसमें वर्ब नहीं होता। सो व्हाट इज द मेन डिफरेंस? फ्रेज का मीनिंग इनकम्प्लीट है, पूरा मीनिंग नहीं है, सेंटेंस का मीनिंग कंप्लीट है। सेंटेंस में हमेशा वर्ब होता है, फ्रेज में वर्ब कभी भी नहीं होता है। सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन अ फ्रेज एंड अ वर्ब। क्लियर टू एवरीबॉडी? इतना क्लियर है बेटा? यस, इज इट क्लियर टू एवरीवन? अब देखो अगेन आई राइट डाउन सेंटेंस, डिफरेंस करते हैं व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन सेंटेंस एंड व्हाट इज अ फर्स्ट पॉइंट इज अ सेंटेंस इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स। और फ्रेज वाली साइड पे क्या लिखेंगे? फ्रेज इज ऑल्सो अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, फ्रेज भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स ही होता है, तो ये तो दोनों सेम चीज है। फ्रेज इज ऑल्सो ग्रुप ऑफ वर्ड्स, राइट? ये तो दोनों में सिमिलैरिटी है कि दोनों ही ग्रुप ऑफ वर्ड्स होते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस हैज अ वर्ड, सेंटेंस में हमेशा एक वर्ब होता है, दैट इज अ मस्ट, विदाउट वर्ब सेंटेंस नहीं होगा। डज नॉट हैव, फ्रेज में कभी भी वर्ब नहीं होगा, नेवर। थर्ड थिंग इज इट कन्वेज कंप्लीट मीनिंग, आपको पूरा मीनिंग समझ आएगा, बात पूरी समझ आ जाएगी जब आप सेंटेंस पढ़ेंगे तो आपको पूरा मीनिंग समझ आएगा उसका। लेकिन फ्रेज जब आप पढ़ते हैं तो आपको पूरा मीनिंग समझ नहीं आता, आपको थोड़ा सा बात समझ आती है, पूरी समझ नहीं आती। इनकम्प्लीट मीनिंग, सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन अ सेंटेंस एंड अ ये हमेशा पूरा का पूरा आपको बात समझ आएगी, सेंटेंस जब आप पढ़ते हैं आपको पूरी बात समझ आ जाएगी, लेकिन फ्रेज पढ़ने से आपको पूरी बात नहीं समझ आएगी, आपको आधी इंफॉर्मेशन मिलती है। ओके, नाउ प्लीज इफ एनीबडी हैज नॉट अंडरस्टूड द डिफरेंस बिटवीन द टू, प्लीज रेज योर हैंड्स इफ एनीबडी हैज एनी इशू इन दिस व्हाट वी हैव डन टुडे, द डिफरेंस बिटवीन अ फ्रेज एंड अ सेंटेंस। Anybody who wants to ask anything, जिसको ये क्लियर नहीं हुआ दोनों में डिफरेंस? क्लियर टू एवरी वन? यस, इज इट क्लियर टू एवरी वन? बेटे एंस, इज इट क्लियर? आई कुडंट अंडरस्टैंड व्हाट यू आस्किंग। Somebody इज रेजिंग द हैंड, हु वाज इट बेटे? Somebody रेज द हैंड, फाइन, आई होप इट इज क्लियर टू एवरीबडी, राइट?
Now, next thing is that today, what you are going to do, you are going to do the back exercises of this chapter in the book. Fine?